أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم. وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم لمن المقربين. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. صدق الله العظيم. बल्कि आगे भी पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. صدق الله العظيم. الحمد لله अभी आपके सामने सूरह आराफ आयत नंबर 109 से लेके आयत नंबर 126 तक तिलावत की सआदत हासिल हुई। पहले हम इन आयात का तर्जुमा पढ़ेंगे, फिर उसके बाद मुफस्सरीन ने जो तफसीर बयान की है वो आपके सामने बयान कर देंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र चल रहा था तो उनका तफसीली वाक़या बयान करेंगे इस सूरत में, दीगर सूरतों में भी आएगा। क़ाल अल मलअ, सरदारों ने कहा, मिन कौमी फ़िरऊन, फिरौन की कौम में से, फिरौन की कौम में से जो सरदार थे वो कहने लगे, इन हाज़ा लसाहिरुन अलीम, ये तो अलबत्ता जादूगर है, साहिर है, अलीम उन खूब जानने वाला। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें मुआजिज़ा दिखाया आसा का और हाथ का, तो फिर कौम फिरौन के सरदारों ने कहा, ये तो बड़ा खूब माहिर जादूगर है, युरीदो और चाहता है, अं युखरिजकुम, ये कि वो निकाल दे कुम तुम्हें, मिन अर्ज़िकुम, तुम्हारी ज़मीन से, फमाज़ा तअमुरून, तो तुम क्या हुक्म देते हो, फमाज़ा, तो क्या है वो जो तअमुरून, तुम हुक्म देते हो। पालू, वो सब कहने लगे, अर्जे, उसे मोहलत दे, वह अखा हो और उसके भाई को, वह अरसिल, और भेज दे, फिल मदाइनी, शहरों में, हाशरीन, जमा करने वालों को। वो कहने लगे कि इसे और इसके भाई को कुछ मोहलत दो और शहरों में जमा करने वालों को भेजो। या तू का ले आएंगे वो सब का आपके पास, बिकुल लिसा हिरन आलिम, हर एक जादूगर को आलिम, जो खूब जानने वाला, कि वो तुम्हारे पास हर माहिर जादूगर लेके आए, यानी हर शहर में अपना नुमाइंदा भेजेंगे, वहां से माहिर जादूगर को लेके आ जाएंगे। वजा असहरतु, वजा, और आ गए असहरतु जादूगर फिरौन, फिरौन के पास। कालू, वो कहने लगे, इन लना ल अजरन, बेशक हमारे लिए उजरत है, इन कुन्ना नहनुल गालिबीन, अगर हम गालिब आने वाले हों, यानी अगर हम गालिब आ गए तो क्या हमें इनाम में कुछ मिलेगा कि नहीं। जादूगर ये कहने लगे, काल नाम, तो फिरौन ने कहा, जी हाँ क्यों नहीं, वही नकुम, और बेशक तुम सब
لا البتہ من المقربین قربانی والوں میں سے ہوگے، البتہ مقربین میں شامل ہو جاؤ گے، تم سب کیا ہو جاؤ گے؟ مقربین میں شامل ہو جاؤ گے. قالوا، وہ کہنے لگے، یا موسیٰ، اے موسیٰ، اما ان تلقیہ، یا تو ان یہ کہ تلقیہ تو ڈال دے، و اما اور یا ان نکون یہ کہ ہم نحن الملقین ڈالنے والے ہیں. یعنی وہ جادوگر کہنے لگے، اے موسیٰ تم ڈالو گے یا ہم پہلے ڈالیں، یعنی تم پہلے جادو کرو گے یا پہلے ہم کریں. قال القوا، موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، القو تم ڈالو، یعنی تم پہلے اپنا جادو دکھاؤ. فلما القو، جب انہوں نے ڈال دیا سحر، انہوں نے جادو کر دیا، اعین الناس، لوگوں کی آنکھوں پر، لوگوں کی آنکھوں پہ انہوں نے کیا کر دیا؟ جادو کر دیا. واسترہبوہم، اور انہیں خوفزدہ کر دیا. وجاؤ، اور وہ لے کے آئے، بسحر، جادو، عظیم، بہت بڑا، بہت بڑا جادو لے کر آئے. وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى، ہم نے موسیٰ علیہ السلام پہ وحی بھیجی، ان القی عصاک، کیا وحی بھیجی؟ یہ کہ ڈال تو عصاک اپنی لاٹھی کو. فَإِذَا هِيَ، تو اسی وقت وہ تلقف نگلنے لگی. تلقف کا معنی کیا ہے؟ نگلنا، نگلنے لگی. ما یأفکون، جو وہ گڑ رہے تھے. ما یأفکون، جو وہ گڑ رہے تھے اس کو نگلنے لگی. فوقع الحق، تو حق ظاہر ہو گیا. وبطل، اور باطل ہو گیا. ما كانوا يعملون، جو وہ عمل کر رہے تھے. فغلبوا، تو مغلوب کر دیے گئے، یعنی وہ سب جادوگر جو تھے ان کو مغلوب کر دیا گیا، وہ سب مغلوب کر دیے گئے. هنالك، وہی. وانقلبوا، اور وہ لوٹ گئے. صاغرین، ذلیل ہو کے، یعنی وہ سارے جادوگر کیا ہو گئے؟ ادھر ہی مغلوب ہو گئے، مغلوب کر دیے گئے، اور ذلیل ہو کے واپس لوٹ گئے. وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ، وَأُلْقِيَ، اور ڈال دیا گیا، اور ڈال دیے گئے. السَّحَرَةُ، جادوگر، وہ سب جادوگر جو ہے ڈال دیے گئے. ساجدین، سجدہ کرنے والے، یعنی وہ سب کس میں گرے؟ جادوگر سجدے میں گر پڑے. قالوا، وہ کہنے لگے، آمنا، ہم ایمان لائے. برب العالمین، تمام جہان والوں کے پالنے والے پر. رب موسیٰ و ہارون، موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کے رب پر. یہ الفاظ کہنے لگی. پھر آگے فرعون نے جواب میں کیا کہا، وہ انشاءاللہ اللہ نے چاہا کل پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ کل کے کلام میں وہ ذکر کیا جائے گا. ترجمہ سمجھ میں آگے یہاں تک؟ تو جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عصا اور ید بیضا کے معجزات پیش کیے، تو فرعون اور اس کی قوم کہنے لگے، قال الملأ من قوم فرعون ان هذا لساحر علیم، یہ موسیٰ علیہ السلام تو بڑا ماہر جادوگر معلوم ہوتا ہے. تو انہوں نے معجزات کو سحر کہہ دیا، جادو کہہ دیا، حقیقت کو نہ دیکھا اور نہ انصاف سے کام لیا. اس کے بعد لوگوں کو بنظم کرنے کے لیے موسیٰ علیہ السلام پہ یہ الزام لگایا، یرید ان یخرجکم من ارضکم، یہ تو چاہتا ہے کہ تمہیں زمین سے نکال دے. تو لوگوں کو اللہ کے نبیوں سے بنظم کرنے کے لیے، یہ جابر قسم کے لوگوں کا ہمیشہ یہی طریقہ رہا ہے کہ وہ انبیاء کے خلاف حکومت اور ملک کا، ملک لینے کا جھوٹا پروپیگنڈا کرتے ہیں، زمین لینے کا جھوٹا پروپیگنڈا کرتے ہیں. دیکھو گے، اگر اس شخص کی بات مان لی تو یہ تمہیں ملک بدر کر دے گا، تمہارے علاقے پہ قبضہ کرے گا.
इस मुल्क के असल मालिक तुम हो, तुम्हारी हुकूमत है, तुम्हें यहाँ इख्तदार हासिल है। लेकिन ये शख्स अपना तसल्लुत चाहता है, तो इससे खबरदार रहना, इसकी बातों में ना आना। तो हर मुसलिह और नबी के बारे में यही प्रोपेगेंडा किया गया। मुशरिकीन ने मक्का भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जादूगर कहते थे। शक्कुल कमर का मौजजा देखा तो कहने लगे कि इसने जादू कर दिया। तो फिरौन और उसके हवारियों ने भी यही हथियार इस्तेमाल किया। मूसा अलैहि सलाम के मौजजात को सहर और आपको साहिर का लकब दिया। इमाम शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि अंबिया की बयासत का असल मकसद ये होता है कि वो लोगों को अल्लाह ताला की वहदानियत और उसकी इबादत की दावत दें। गोए बंदों को अल्लाह ताला से रोशनास कराए। अंबिया के फ़राइज़ मनसबी में ये भी दाखिल है कि वो रसूमात बातिला को मिटाएं और लोगों के दरमियान जुल्म और ज्यादती को ख़त्म करें। मारिफत इलाही के बाद दूसरे उमूर के लिए जमात की ज़रूरत होती है, जो माशरती निज़ाम भी दुरुस्त करती है और जिहाद का फरीज़ा भी अंजाम देती है। लेकिन नबी का बुनियादी मकसद हुकूमत लेना नहीं होता, बल्कि मुल्की इस्लाह होता है। इसीलिए तारीख के अंबिया में हम देखते हैं कि पूरे सिलसिले अंबिया में सिर्फ चंद एक ऐसे हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने नबुवत और रिसालत के साथ साथ खिलाफत अर्जी भी अता फरमाई। वरना अक्सर और बेशतर अंबिया का मिशन अल्लाह ताला का पैगाम लोगों तक पहुंचाना, लोगों की इस्लाह तक महदूद रहना है। अगर कोई बादशाह दीन हक को कबूल करे, उस पर अमर पैरा हो जाए, तो फिर नबी को तख्त हुकूमत पे बैठने की कोई जरूरत नहीं है। जब अग्यार के निज़ाम की जगह अल्लाह का मुकर्रर करदा निज़ाम आ गया, तो नबी का मिशन पूरा हो गया। खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कई हुक्मरानों ने इस्लाम कबूल किया, तो आपने हुक्म दिया कि हुकूमत उन्हीं के पास रहने दो, हमारा मकसद पूरा हो गया। तो नबी का काम सल्तनत हासिल करना नहीं होता। अगर बातिल रसूमात को मिटाने और जुल्म को ख़त्म करने के लिए जमात की ज़रूरत हो, तो फिर ऐसी जमात तैयार करनी पड़ती है जो तबलीग के जरिए, और ज़रूरत हो तो जिहाद के जरिए अल्लाह ताला के दीन को दूसरों तक पहुंचाए, अदल और इंसाफ कायम करें। तो बहरहाल लोगों ने ये प्रोपेगेंडा किया कि मूसा अलैहि सलाम तुम्हें मुल्क बदर करना चाहता है। फमादा तअमुरून, अब बताओ तुम इस सिलसिले में क्या मशवरा देते हो, यानी मूसा अलैहि सलाम की तहरीक का क्या जवाब देना चाहिए। तो उन लोगों ने कहा, अर्जे हुआ आखाहू, मूसा अलैहि सलाम और उसके भाई हारून को कुछ मुद्दत मोहलत दो, वो खौफजदा तो हो चुके हैं। कहने लगे, इस मामले में जल्दी मत करो। वह अरसिल फिल मदाइन हाशरीन, और मुख्तलिफ शहरों में अपने आदमी भेजो, या तो कभी कुल साहिरिन आलिम, जो हर माहिर जादूगर आपके पास ले आएंगे। तो जिस तरह आजकल साइंस और टेक्नोलॉजी को बड़ा अरूज हासिल है, पुराने जमाने में नजूमियों और जादूगरों की बड़ी कदर मंजिलत थी। तो जिस तरह आज के जमाने में मुख्तलिफ उमूर में जो माहिरीन होते हैं, उस फील्ड के जो माहिरीन होते हैं, उनके मशवरे के बगैर हुकूमत कोई काम शुरू नहीं करती, उस जमाने में ये हुकूमत, ये साहिरों का बड़ा अमल दखल होता हुकूमत को चलाने में। हुक्मरान हर काम उनके मशवरे से करते थे। तो जब फिरौन के दरबार में मूसा अलैहि सलाम का मामला जेर बहस आया, तो लोगों ने यही मशवरा दिया कि हमारे मुल्क में बड़े बड़े काबिल जादूगर मौजूद है, उन्हें जमा करके उनकी खिदमात से इस्तेफादा हासिल करना चाहिए। मूसा अलैहि सलाम ने जादू का खेल दिखाया है, तो उसका मुकाबला माहिर जादूगर ही कर सकते हैं। तो हुकूमत के कारिंदे मुख्तलिफ शहरों में भेजे गए और जादूगरों को बुलाया गया। बड़े बड़े जादूगर दूर दराज इलाकों से अपने साजो सामान के साथ जमा हो गए। इनकी तादाद के मुतालिक मुफस्सिरीन की मुख्तलिफ राय हैं। बाज़ ने 20,000, बाज़ ने 90,000, हत्ता कि 3 लाख की तादाद भी रिवायात में आती है। और कम अज़ कम जो तादाद लिखी है वो 15,000 है। और
उन जादूगरों के करतब का सामान कम व बेश 300 ऊंटों पे लाद के लाया गया। वजह असहरा तो फिराउन, तो जादूगर फिराउन के पास आ गए और कहने लगे, बेशक हमारे लिए कोई मुआवजा या अजर होगा इनको ना नहनुल गालिबीन, अगर हम मूसा अलैहिस्सलाम पे गालिब आ गए। तो यहाँ पे आके नबी और जादूगर में इम्तियाज होता है। साहिर खुद गरज और मफाद परस होते हैं, वो जो काम करते हैं पैसे की खातिर करते हैं। इन जादूगरों ने भी कहा कि हम दूर दराज से सफर करके आए हैं, तकालीफ बर्दाश्त की है, वक्त दिया है, ज़ात राह खर्च किया है, हमें हमारी मेहनत का कुछ मुआवजा भी मिलेगा या नहीं? और अल्लाह का नबी कहता है, ला असअलुकुम अलैहि अजरा, मैं तुमसे कोई मुआवजा तलब नहीं करता, इन अजरिया इल्ला अला अल्लाह, मेरा अजर तो अल्लाह के पास है, वानसहु लकुम, मैं तो तुम्हारा खैर ख्वाह हूँ, मैं तो तुम्हारी बेहतरी चाहता हूँ। तो ये दो अजहान का फर्क है। जादूगरों को शक था कि कहीं फिराउन सिर्फ फ्री में ही हमसे काम ना ले, तो उन्होंने उजरत का मुतालबा पहले कर दिया। जब जादूगरों ने अपनी उजरत का मुतालबा किया, قال نعم, तो फिराउन ने कहा, तुम्हें न सिर्फ मुआवजा मिलेगा बल्कि वही नकुम लमिनल मुकर्रबीन, तुम मेरे मुसाहिब बन जाओगे, मुकर्रबीन में शामिल हो जाओगे। अगर तुम कामयाब हो गए तो तुम्हें बड़े बड़े एजाज दूंगा, अपना वजीर और मुशीर बना लूंगा, बस तुम जरा काम करके दिखाओ। तो फिराउन ने जादूगरों को तसल्ली दी कि फिक्र मत करो, तुम्हें बहुत कुछ दिया जाएगा। जब मामला तय हुआ तो वो कहने लगे, या मूसा इमानतुल किया, क्या तुम पहले अपना फन दिखाना चाहते हो? ईमान नकुन नहनुल मुल्कीन, या हम अपना कर्तव्य जाहिर करें। सूरह ताहा में आता है, इस मुकाबले के लिए दोपहर का वक्त मुकर्रर किया गया, लाखों लोग आदमी मैदान में जमा हो गए। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने जादूगरों को पहले वार करने की दावत दी, काला अल्कू, डालो जो जादू तुम्हारे पास है उसे जाहिर करो। फलम अल्कू, जब उन्होंने डाला और अपना जादू पेश किया, सहर हुआ आयुनन्नास, लोगों की आंखों में सहर कर दिया, यानी तमाशाइयों की नजरबंदी कर दी। तो जादू की हकीकत बस इतनी ही है, इसे नजर का धोखा या इसे नजर का धोखा कह सकते हैं या हाथ की सफाई कह सकते हैं, असलियत में कुछ नहीं होता। मौलाना रशीद अहमद गंगवई साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि कुर्ब क़यामत में दज्जाल का मामला भी ऐसे ही फरेब नजर होगा। हकीकत में वो दिन मामूल के मुताबिक ही होगा, लेकिन लोगों को बहुत लंबा महसूस होगा। तो आजकल भी आपको लोग मुख्तलिफ लोग जो है करतब वगैरह दिखाते हैं, ये हाथ की सफाई ही होती है। मुआजिज़ा जो है वो इनकलाब हकीकत में मबनी होता है, यानी मुआजिजे के जरिए किसी चीज की माहियत ही को तब्दील कर दिया जाता है, लेकिन ये इंसान की बस की बात नहीं है। केमिस्ट्री के जो माहिरीन है, पत्थर को किसी भी फार्मूले के तहत सोने में तब्दील नहीं कर सकते, लेकिन अल्लाह ताला की कुदरत है कि अगर चाहे तो पत्थर को सोना बना दे। वस्तरहबूहुम, उनको डराया, वजह वो बिसहर नाजीम, वो बहुत बड़ा जादू लेके आए। जब जादूगर अपना करतब दिखा रहे थे तो मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म के मुंतजिर थे कि उन्हें क्या करना चाहिए। तो इरशाद होता है, वाहिना इला मूसा अनल के आसाक, अपनी लाठी डाल दें, ये मोजिजे की लाठी थी, अल्लाह के हुक्म से आपने वो नीचे फेंक दी, फैजा यतल्कफु मा यफिकून, तो वो जादूगरों की बनाई हुई चीजों को तेजी से निगल गई। उन्होंने तो रस्सियां फेंकी थी जो सांप नजर आने लगी, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी लाठी डाली, वो बड़ा अजदहा बन के जादूगरों के जाली सांपों को निगल गई। लकफ का माना किसी चीज को तेजी के साथ निगल जाना। अलमुमिनु वकाफुन वल मुनाफिकु लकाफुन, मुमिन रुक जाता है, मुनाफिक तेजी से निगल जाता है। यानी जब किसी शख्स पे खाने के लिए कोई चीज पेश की जाती है तो मुमिन आदमी उसको खाने से पहले खूब तहकीक कर लेता है, हलाल और हराम में इम्तियाज करता है, वो जांचता है कि कोई हराम या मशकूश चीज तो नहीं है। और मुनाफिक जो है वो तेजी से निकल जाता है, वह ये मोमिन और मुनाफिक की पहचान है। तो बहरहाल मूसा अलैहिस्सलाम की लाठी बहुत बड़ा अजदहा बन के जादूगरों के बनाए हुए सांपों को निगल गई। देखते ही देखते सारा मैदान साफ हो गया, फिर अजदहा उछल उछल कर तमाशाइयों की तरफ लपकने लगा, जिससे खौफ व हरास पैदा हो गया।
فرمایا فوقع الحق، تو حق ثابت ہو گیا، وبطل ما كانوا يعملون، اور جادوگروں کا بنایا ہوا کھیل باطل ہو گیا، تو حقیقت کے سامنے جادو ناکام ہو گیا. فغلبوا هنالك، تو فرعونی اور جادوگر مغلوب ہو گئے. وانقلبوا صاغرين، اور وہ ذلیل ہو کے واپس لوٹ آئے. وألقي السحرة ساجدين، جب جادوگروں نے دیکھا کہ موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی سے بننے والا اژدہا ان کے بنائے ہوئے سارے سانپوں کو نگل گیا، تو وہ حیران رہ گئے، سمجھ گئے کہ جو موسیٰ علیہ السلام نے پیش کیا وہ حقیقت ہے. اگر یہ بھی جادو ہوتا تو جس طرح ہمارے بنائے ہوئے سانپ دوڑتے پھرتے، اس طرح موسیٰ علیہ السلام کا اژدہا بھی چلتا پھرتا نظر آتا. لیکن اس کا جادو کے سانپوں پہ غالب آ جانا اس کی حقیقت کو ظاہر کر رہا تھا. تو سجدے میں ڈال دیے گئے، یعنی جادوگر اس قدر حیران رہ گئے کہ انہیں اس کے علاوہ کوئی چارہ نظر نہیں آیا کہ وہ فوراً سجدہ ریز ہو گئے. وہ حقیقت کا اعتراف کر لیا کہ یہ کسی انسانی طاقت کا کام نہیں ہے، اس کو انجام دینے والی کوئی بلند و بالا طاقت ہے. تو بے قابو حالت میں جادوگروں کے دل کی جو بے قابو حالت ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ تعبیر کیا، القیہ، ان پہ دہشت طاری کی گئی. تو جادوگر سجدہ ریز ہو گئے اور کہنے لگے ہم تمام جہانوں کے پروردگار پر ایمان لے آئے جس نے موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ پہ یہ واضح نشانیاں ظاہر کر دی. رب جو ہے فرعون بھی اپنے آپ کو کہلاتا تھا، تو وہاں شبہ پیدا ہو سکتا تھا کہ جادوگر کس رب پہ ایمان لائے ہیں، فرعون یا اس رب پر جس کی دعوت موسیٰ علیہ السلام اور آپ کے بھائی ہارون علیہ السلام دیتے ہیں. تو اس بات کی وضاحت کرتے ہوئے جادوگروں نے کہا رب موسیٰ و ہارون، ہم اس رب پہ ایمان لائے جو موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کا رب ہے، وہی رب العالمین ہے. اب فرعون کو خطرہ پیدا گیا کہ باقی لوگ ایمان قبول کر لیں گے، تو پھر آگے جادوگروں کو اس نے ڈرانا دھمکانا شروع کر دیا. وہ انشاءاللہ کل پڑھیں گے، چونکہ یہ جادوگر حقیقت کو سمجھ گئے کہ ہم جو کر رہے ہیں وہ تو جادو ہے، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام جو کر رہے ہیں وہ جادو نہیں، کوئی اور چیز ہے. اس لیے انہوں نے اسلام کو قبول کیا اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے رب پہ ایمان لے آئے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا